हेलो जी, मैं सुखजीत तुहाडा सारयां दा स्वागत करदी आं। ते इत्थे रॉबिन प्याज कटदा सी, कटदी तां मैं ही सीगी। ते इहनू बहुत शौक आ इदां चीज़ां करन दा। ते कहिंदा मम्मी मैं प्याज कट्टणा आ। ते प्याज कौड़ा सीगा, ते फिर मैं कहा तेरे अखां चों पानी आऊगा, ते फिर भी मन्निया नहीं इह। ते इत्थे जी मैं मंगाया सी मीशू तों, इह एदी हुंदी पई अनबॉक्सिंग। ए आईब्रो लेज़र मंगाई सी मैं, ते काफ़ी सस्ते भी मिले मैनू, यह सिर्फ 70 रुपए दे। ते फ्री डिलीवरी सी ना, ते मैं एदी इन आईब्रो कीती ते बहुत बढ़िया मेरी आईब्रो बनी। ते पार्लर जान दा हुण जिहड़ा झंझट सी ओह खत्म हो गया। ते बस हुण मैं घर आईब्रो करिया करूँगी, बहुत वधिया होई आ। ते बहुत सावधानी नाल भी करनी पई। ते हुण मैं इत्थे लगी आ सब्जी कट्टण, आलू गोभी बनाऊँगी मैं। ते ये मेरी वीडियो उहदे नाल दी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो वड्डी हो गई सीगी। ते इत्थे पहले मैं गोभी दे जिहड़ा डंडल है कट के रख दूँगी, क्योंकि फिर आपां जल्दी जल्दी गोभी कट लवांगे। ये जिहड़ा डंडल आ ये मैं सुट्टूंगी नहीं। तो जिहड़ियां रोटी कोई बच जाती है बुरा हुंदा, तो वह लिफाफे च पा के रख दूंगी, ता कि फिर जो बच्चे देन जाऊंगे तो फिर ये भी नाल ही देऊंगे, क्योंकि फिर साढ़े लागे इत्थे मझां हैगियां, तो असी उन्होंने पा दी दे सारे ही। तो उस तो बाद फिर मैं आलू भी कढ के रख दूंगी, क्योंकि मैं सवेरे दाल सब्जी का जिहड़ा काम हुंदा नवेड़ लैंदी आ, क्योंकि वैसे भी 12 बजे जाते, 12 बजे बच्चे आ जाते आ, तो उन्होंने आने तो पहला दाल सब्जी का काम निबड़िया हुंदा आ मेरा, क्योंकि फिर आ के रोटी खानी हुंदी, उन्होंने टिफिन नहीं लैके जाते। तो इतने हम मैं लगी हाँ बादरे की, बादरे धोना आ मैं पानी के नाल, क्योंकि बहुत बारिश भी हुई सीगी। तो जिथे मैं कचरे वाले लिफाफे रखती हूँ तो उतो थोड़ा गंदा जहा हो गया सी। तो पहले मैं इधरली साइड तो पैप लैके जाऊँगी, तो फिर उधरली साइड मैं सारी धो दूँगी। उस तो बाद फिर पानी मैं पहले पैप लैके आई सीगी, तो फिर मैं पानी चलाया। पैप ला के तो छेती धो हो जाता, जो आप बाल्टी चक चक के लैके पानी भर के, तो फिर बहुत थकावट हो जाती है। तो मैं जो भी फिर बादले धोने होंगे तो मैं फिर पैप ला ली होंगी, तो बहुत छेती साफ भी हो जाता है झाड़ू के नाल।
ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਪਰਨਾਲਾ ਆ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਢਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਉੱਚੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਮਿਸਤਰੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਝਾੜੂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਦਾਲ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਚੀਰੀਆਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪਿਆਜ਼ ਚੀਰ ਲਊਂਗੀ ਸਬਜ਼ੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਬਾਦਰੇ ਧੋਣ ਦਾ ਸੀਗਾ ਫਿਰ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ, ਅਤੇ ਬਸ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪੌਣੇ ਰੋਕ ਦੂੰਗੀ। ਪੌਣੇ ਮੈਂ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਧੋਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ 'ਚ ਪਾਤੀ ਸਰਫ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਡੋਬ ਕੇ ਰੱਖ ਦੂੰਗੀ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੋਊਗਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਇਹ ਪੌਣੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ 'ਚ ਹੋ ਜੂਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੋ ਲਊਂਗੀ। ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੌਣੇ ਫਿਰ ਗਰਮ ਪਾਣੀ 'ਚ ਹੀ ਧੋਣੇ ਪੈਂਦੇ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਉੱਦਾਂ ਧੋਈ ਫਿਰ ਸਮੈਲ ਜਿਹੀ ਆਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ 'ਚ ਸਰਫ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੋਬ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਬੁਰਸ਼ ਫੇਰ ਲੈਣਾ ਅਤੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਕਾਫ਼ੀ ਪੌਣੇ ਸੀਗੇ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੋਬ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਅਤੇ ਹੈਲੋ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਖਾਣੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਮੈਂ ਬਣਾਉਂਦੀ ਪਈ ਹਾਂ ਮੋਠਾਂ ਦੀ ਦਾਲ ਅਤੇ ਬਣਾਉਂਗੀ ਆਲੂ ਗੋਭੀ, ਅਤੇ ਬਸ ਮੇਰੀ ਦਾਲ ਲੱਗੀ ਆ ਬਣਨ। 11:15 ਹੋ ਗਏ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹਜੇ ਸਵੇਰ ਦੀ ਚਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੀ ਹੈਗੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੀਂਦੀ ਹਾਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ 'ਚ ਸ਼ਹਿਦ ਅਤੇ ਨਿੰਬੂ ਪਾ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਮੋਟੀ ਮੋਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਡਾਇਟਿੰਗ ਵੀ ਫੁੱਲ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਚਾਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਚਾਹ ਪੀਂਦੀ ਹੁੰਦੀ 11 ਵਜੇ, ਕਿਉਂਕਿ 1 ਵਜੇ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਬਣਦੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਸ਼ਾ ਪੱਤਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚਾਹ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੀਵਾਂਗੇ। ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸਬਜ਼ੀ ਤੜਕਾ ਲਾਉਂਗੀ, ਦਾਲ ਵੀ ਬਣਾਉਂਗੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਚਾਹ ਪੀਊਂਗੀ। ਅਤੇ ਜਣ ਜਣੇ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਆ ਜਾਇਓ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆ ਕਿ 1 ਮਿੰਟ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਿਊ ਆਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨਾ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਚੀਰ ਲਈਏ। ਅਦਰਕ ਲਸਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਛਿੱਲ ਲਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਜੂਸ ਮਸ਼ੀਨ ਸਾਡੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਉਹਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਰ ਖਰਾਬ ਸੀਗੀ। ਆ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਨਾ ਤਾਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਸਾਰੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਤਾਰ ਹੀ ਸਾਰੀ ਨਵੀਂ ਪਵਾਈ ਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਗੜੂੰਗੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਲਈਏ। ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਟਮਾਟਰ, ਹਰੀ ਮਿਰਚ, ਅਦਰਕ ਲਸਣ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਪੇਸਟ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਪਿਆਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਭੁੰਨਾਂਗੇ। ਪਿਆਜ਼ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ਕੱਟ ਲਏ। ਹੁਣ ਦਬਾ ਦਬ ਆਪਾਂ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾ ਲਈਏ।
लो जी हुण अपनी सब्जी नूं तड़का लग चुका आ ते अपनी हुण सब्जी बनदी रहूगी ते मेरी दाल भी उधर बस बनने वाली है क्योंकि दाल रखी सी मोठां दी ते मोठां दी दाल नूं बहुत टाइम लगदा आ ते हुण मेरी सब्जी बन चुकी है। लो जी हुण अपनी सब्जी बन चुकी आ ते इधर मैं रख दित्ती सी चाह क्योंकि उधर दोनों गैस तां बिजी सीगे एक ते दाल बनदी सी ते एक ते बनदी सी सब्जी ते चाह पीनी जरूरी सीगी ते जिहड़ा फिर बाकी होर काम करना सी मैं चाह पी के करना सीगा। ते इत्थे सी इह दुपहर तों बाद दी वीडियो इत्थे मैं ते रोहित बैड चों कढ़दे आ रजाई क्योंकि धुप हुण काफ़ी सीगी ते मैं कहा चल आपां इहनूं धुप लवा लईए क्योंकि मौसम काफ़ी बदल चुकिया आ ते इहनूं धुप लवावांगे ते फिर इह स्मैल जांदी आ रजाइयां चों क्योंकि जदों आपां बैड च रख दिंदे इहनां नूं फिर कढ़दे आ ते बहुत होर तरहां दी स्मैल जी आउंदी रहिंदी आ ते धुप्पा लवावांगे ते फिर सैट हो जूगा। ते इहदे विच मैं रखे सी सियाळां दे कपड़े जिन्नियां भी सियाळां दे जिहड़ियां टोपियां जराबां हुंदियां उहें सारियां इच रख दित्तियां सीगियां ते आ जिहड़े मैं पर्स नहीं यूज करदी हैगी उह भी इत्थे रखे सीगे ते हुण मैं इहनां रजाइयां नूं लवाऊंगी धुप्प। इक रजाई तां इधर सीगी ते इक बाहरले बैड 'च सीगी क्योंकि इह डबल बैड दीआं रजाइयां आ ते सिंगल तां हजे बच्चे लैंदे नहीं हैगे ते ये कंबल भी इत्थे मैं रख दूंगी। ये कंबल साढ़े नाल बहुत हेरा फेरी हो गई कंबल असी बाहरों धवाया सीगा ते उन्होंने बिल्कुल भी सही नहीं धोता मैं कहा इतों तां वधिया आपां घरे धो लैणा सीगा ते हुण असी देखदे हां इहनूं घरे धोवांगे बाहर कोई फायदा नहीं होया ते हुण मैं जाके धुप्प च रजाइयां पा दूंगी। ते जिहड़ी हुण मैं तुहाडे नाल रैसपी शेयर करनी आ उह हैगी दलिए दी क्योंकि मौसम बदल चुक्या आ ते सियाला नूं इह दलिया बहुत खाधा जांदा आ जदों आपां नूं जुकाम जुकूम हो जांदा मैनूं तां पहली गल हो ही गया आ ते इह बणाऊंगी मैं देसी घे च दलिया मैं देसी घे पा दिता आ ते इह हैगा अपना दलिया दलिया मैं एक बरीक वाला भी आंदा एक मोटे वाला भी आंदा आ इह ठीक ही सीगा ना इन्ना मोटा सी ते ना इन्ना पतला सीगा ते हुण आपां इहनूं देसी घे च भुनणा आ। इह सिर्फ मैं उहनां लई इह रैसपी शेयर कीती आ जिन्हां नूं दलिया नहीं भुन के बनाउणा आउंदा देसी घे च बाकी उहदा सब नूं ही आउंदा आ पर फिर भी मैं शेयर करना सी कि मैं इह दलिया किद्दां बनाउंदी आं देसी घे दे विच ते हुण मैं इहनूं देसी घे च इहनूं चंगी तरह भुन लूँगी जिन्ने तक्कर इह लाल नहीं हो जाता ते इहनूं उन्ने तक्कर भुनणा आ। इह बिल्कुल जिद्दां आपां कड़ाह बणाईदा हुंदा सूजी दा उही तरीका आ ते जिद्दां आपां सूजी नूं भी लाल कर लईदा ते फिर दलिए नूं भी आपां हुण लाल ही करना आ। ते मेरा दलिया जिहड़ा हुण थोड़ा जिहा भुज चुका आ ते उस तों बाद फिर आपां देखदे आं कि इह किन्ना क भुज गया आ ते देखो जिद्दां मैनूं चाहीदा सीगा इह हुण उद्दां दा इह बिल्कुल तैयार हो चुका आ ते हुण मैं इहदे विच पा दूंगी गर्म गर्म पाणी क्योंकि मैं इह दुपहर नूं बणाउंदी सीगी क्योंकि जल्दी सीगी इस करके फिर मैं गर्म पाणी वक्खरा गर्म कर लिया सी ते इहदे विच पा दित्ता गर्म पाणी जिन्ना जिन्नी लोड़ है उन्ना ही पाउणा क्योंकि अंदाजे नाल ही पाउणा आ दलिया फुलदा भी आ फिर भुज भुज्जण तों बाद फिर जे पाणी पाउंदे ते फुलदा भी ते उस हिसाब दा पाणी आपां पाउणा आ तां कि ना इह ज़्यादा पतला लगे ते ना ज़्यादा इह आपां नूं गाढ़ा लगे। तो हुण मैं इहदे विच पा दित्ती आ खंड जिन्नी आपां नूं लोड़ आ बाकी आपां देख के पा लवांगे ते हुण आपां इहनूं चंगी तरह रिन्नणा आ जिन्ने तक्कर इह पाणी अद्धा नहीं हो जाता ते अपना दलिया जिहड़ा फुल नहीं जाता ते फिर आपां देखदे कि फिर इहदे विच होर की पाउणा आ आपां ते हुण इहनूं चंगी तरह इह हो चुका आ देखो सारा पाणी हो गया सोक हो गया ते अपना दलिया चंगा खासा फुल चुका आ ते हुण आपां इहदे विच पा देवांगे दुध क्योंकि इहदे विच दुध पाउणा भी बहुत जरूरी आ दलिया उद्दां तां स्वाद ही नहीं लगदा दुध तों बिना। ते हुण मैं इहदे विच पा दित्ता आ दुध तकरीबन एक गिलास दुध पा दित्ता आ ते हुण आपां दलिए नूं चंगी तरह रिन्नणा आ दुध पा के भी ते तां कि आपां नूं इह कलर जिद्दां आपां चाहीदा उद्दां दा हो जाए
ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਇਹ ਦਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਆ, ਦੇਖ ਲਓ। ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਬਾਲੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਓ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊ ਆਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦਲੀਆ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਆ ਤਿਆਰ, ਇਹ ਸਿਆਲਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਵਾਦ ਡਿਸ਼ ਆ ਸਿਆਲਾਂ ਦੀ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਬਣਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਰੋਜ਼ ਸਿਆਲਾਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਬਾਏ ਬਾਏ।